हेलो मिस्टर संतोष। संतोष जी, मैंने आज आपके लिए बड़े प्यार से एक शायरी स्टेटस बनाया हूँ। तो चलिए संतोष जी, देर न करते हुए शायरी को स्टार्ट करता हूँ मैं। कि चले गए दूर कुछ पल के लिए, मगर करीब हैं हर पल के लिए। कि चले गए दूर कुछ पल के लिए, मगर करीब हैं हर पल के लिए। कैसे भुलाएंगे आपको एक पल के लिए, कि कैसे भुलाएंगे आपको एक पल के लिए, जब हो चुका है प्यार उम्र भर के लिए। कि हो चुका है जब प्यार उम्र भर के लिए।